हे गाइस वेलकम बैक टू माय चैनल समस्ते केमती अछंती तो बहुत भल अच्छी आशा करछि आपण माने भी बहुत भल थे खुशी थे तो मु बहुत भल ना कहीं मोर बड़ झीर देह टे खराब अच्छी ज्वर जमार कमुनी 3 दिन है तो से लगी मुझे किसी वीडियो अपडेट किसी कर नी तो आज तार देहटा टिके जस्ट भल अच्छी तो से लगी मो माइंडटा भी टे फ्री लगे तो से किसी वीडियो बन दूसरी तो आज्ञा हाँ सेपटे रखी तो मुझे तो आज आमर नणंदी आसुँच तो नणंदी मुझे स्पेशल रोसे कर आपण मान सहित सेयार करने को निहाती चाहिए ता सहित आज गोटे स्पेशल रेसिपी आपण मान संगे सेयार करी जोटा कि बहुत बढ़िया लगे जह्नी छतु पियाज तरकारी जह्नी और छतुर कम्बिनेसन तो आपण मैंने जानते बहुत ही बढ़िया लगे तो मुझे रेसिपीटा आज आपण मान संगे सेयार करी आपने कहे केमती है तो फिलहाल मुझे देखई दिए मुझे कौन कौन आज रोसे कर तो यहाँ हूँ मोर पनीर ग्रेवी मु बैक कैमेरा देखा कौन कौन बनी कहीं फ्रंट कैमेरा तो भलसे देखा जाऊना फिर भी देखा तो यहाँ हूँ पनीर ग्रेवी आ कौन बन मुझे बैक कैमेरा कर देखा यहाँ हूँ फ्राइड राइस यहाँ हूँ मोर जह्नी पियाज तरकारी यहाँ टमाटो बाइगण लुण मरीच यहाँ डाली तापर आसला यहाँ सालाड आईटा उषुना भात आईटा तो मुझे देखी पनीर ग्रेवी तो देखिले तो मुझे आज कौन कौन रोसे कर अपेक्षा सरला बाकी रूम रोसे घर अवतार देखो केमती पूरा असना हो सब पड़ी फिर सेपटे भी देखुँ के बासन भाजवाई पड़ी तो रोसेटा सरला ए सब क्लीन क्लीन कर सारे जेहेतु जुई पलि आसले तो मुझे जस्ट ए कोल्ड ड्रिंक्स देके आसती से बस छुआ मान सहित तो ये सब सारा क्लीन कर सारापर से डाकिबे और से खाइबे तो खाइला पर जना पड़ो केमती बाकी भल होती कहीं मो हजबैंड खाई पलि गले ड्यूटी पे ऑफिस को तो सी कहते कि भल अच्छी टेस्ट तो केते माने परिश्रम कर रोसे कर जदि किए कहीदेव कि बढ़िया होती ताहले मन टे शांति लगे ना आ जदि किए कहीदेव खराब होती तो गला मूड पूरा खराब तो एमती मोर सब रोसे बास सरलानी बाकी मो मूडटा टी अफ था मोर झीपाई तार ज्वर जमार भी ओल्लो ना खाली मुंडे ज्वर रोला से पूरा पागली पना गपरी होता मैंने एमती भी क्या बाड़ा छिंडा किसी करनी जेहेतु ज्वरटा खाली मुंडे रोचे मुंडर ताती जमार ओल्लूनी तो से मुंडर ज्वर रही से कौन खाली बाड़े दूची छिंडे दूची चुबई दूची एमती कौन मैंने मुंडा पूरा बिजार बिजार लगुच तो दिन सारा उदा करना मुंडे देकी तो एबे टिके ज्वरटा तार कमी माने मेडिसिन खाइले टिके कमी जाऊँगी रात भी कमी थी राति 10टा 9टा 10टार तक ज्वर नाला अप टू पहांतिया जाए तो पहांतिया 4टा 5टार फेर ज्वर आरंभ होगा फेर था तो पुणी मेडिसिन देलापर तार ज्वरटा टिके कमी तो जेहेतु से फ्री रे खेलुची बुलूची तो से मो माइंड भी टे फ्री लगे ना तो खाली सेमती सेजरे शोक रोला सी तो ये टिके तार बोधे भल लगुच से फ्री रे खेलुची तो से खेल को छाड़ी तो एपट सब कम सरले फेर कौन टे खुआई मेडिसिन खुआवा पड़ो मत तो तार कम तो मुझे तो आपण मान संगे मुझे मोर जह्नी छतु पियाज तरकारी रेसिपीटा मुझे शेयर करी तो जदि आपण मानक से भल लगे रेसिपीटी सॉरी जदि आपण मानक रेसिपीटी भल लगे ताहले निहाती मो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करने को जमी जमार भी भूलेनि आ जो मैंने सब्सक्राइब कर मो वीडियोटी को निहाती लाइक शेयर करंतु कमेंट करंतु आ जो मैंने मोर सब्सक्राइब करना चैनल को निहाती सब्सक्राइब कर दिंतु तो चलते जीवा कौन बनइबा जह्नी छतु पियाज तरकारी चलो लेट्स गो।